सब्सक्राइब कीजिए गवर्नमेंट जॉब्स एकेडमी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, आप सभी को रेमो का नमस्कार। एसएससी सीजीएल मैथ्स पेपर डिस्कशन के 17 फरवरी के पेपर के 7th पार्ट में हम लोग आ चुके हैं। 6 पार्ट में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वो तरीके बहुत पसंद आए होंगे और आपको कहीं ना कहीं मदद मिल रही होगी अपने थॉट प्रोसेस को शेप करने की या फिर कैलकुलेशन को शेप करने की कि वाकई में कैलकुलेशन कैसे करनी है, सोचना कैसे है। तो आगे बढ़ते हैं और पिछले लेसन में डीआई के मैंने 3 सवाल किए थे, 2 पेंडिंग रह गए थे, उनको अभी करेंगे और उसके बाद फिर आगे अरिथमेटिक के क्वेश्चन में मूव करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 61 में देखिए क्या कह रहा है कि ये देखिए टेबल में ऑलरेडी समझा चुका हूँ पिछले पार्ट में। अगर आपने पिछला पार्ट नहीं देखा है तो आप पहले जाके पिछले पार्ट का वीडियो देखिए, उसके बाद ही यहाँ पर आइए। तो क्या कह रहा है, व्हाट इज द रेशियो ऑफ टोटल नंबर ऑफ प्रेजेंट एप्लीकेंट फ्रॉम एग्जाम सेंटर के टू टोटल नंबर ऑफ ऑफलाइन एप्लीकेंट फ्रॉम सेंटर जे। देखो के का प्रेजेंट निकालना है और जे का हमें ऑफलाइन निकालना है। तो निकालते इस तरह, के कहाँ पर है ये, तो के का हमें निकालना है प्रेजेंट। तो ये देखिए ये क्या हो जाएगा 80% ऑफ प्रेजेंट, 80% ऑफ 16%। मैं परसेंटेज नहीं लगा रहा हूँ, डरिएगा मत, ज़रूरत नहीं है, क्योंकि परसेंटेज न्यूमरेटर में भी आएगा, डिनोमिनेटर में भी आएगा, 2 बार आएगा, कैंसिल हो जाएगा। जे ऑफिस की बात करेंगे तो जे ऑफलाइन, अगर जे सेंटर पे हम ऑफलाइन की बात करेंगे तो ये 46 है, तो वो आपका 54 आ जाएगा इंटू 24 आ जाएगा। 54% ऑफ 24%, 46% तो ऑनलाइन है, रिमेनिंग जो है 54% आपके ऑफलाइन हो गए। अब यहाँ पर आप सिंप्लीफाई कर लो तो ये आपको हो गए 2:3 मुझे दिख रहा है, ये 2 से सिंप्लीफाई करोगे 27 आ जाएगा, आपको दिख रहा है 80:81। तो ये तो बहुत आसान सवाल था। इसके पहले के जो क्वेश्चन थे उसमें थोड़ी बहुत कैलकुलेशन थी भी, इसमें तो बिल्कुल नहीं थी, सीधा रेशियो निकालना था। तो इसमें जो पहला सवाल अगर आप याद करो जिसमें डायरेक्ट एक परसेंटेज निकालना था वो बहुत आसान था, और ये वाला सवाल तो बहुत आसान था। तो आउट ऑफ 4 क्वेश्चन एटलीस्ट 2 क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिल्कुल भी कैलकुलेटिव नहीं थे, रिमेनिंग 2 में कैलकुलेशन थोड़ी सी थी। अब आगे क्वेश्चन नंबर 62 में इसमें कह रहा है कि व्हाट आर द टोटल नंबर ऑफ प्रेजेंट एप्लीकेंट फ्रॉम द एग्जाम सेंटर एच एंड जी टुगेदर। एच जी प्रेजेंट निकालना है सर, तो मैं जा रहा हूँ, ये एच है ये मेरा जी है, प्रेजेंट निकालना है। तो यहाँ पर आप आ जाओ, प्रेजेंट निकालना है तो लास्ट कॉलम में जाएंगे। ये 25% दिख रहा है, ये 25% दिख रहा है, तो ये वैल्यू ये हम निकाल भी चुके हैं। अगर आपको याद हो जी सेंटर के लिए तो वो आई थी 18.75%, मेरे मेमोरी में है, अगर आपके नहीं भी कोई टेंशन नहीं है। 75% आप निकाल लो 25% का, यानी 1/4 ऑफ 75, 18.75% आ जाएगा प्लस। अब बात करें एग्जाम सेंटर एच की, तो ये देखिए 32 है, सो 32 में आप कहोगे कि ये वैल्यू हो जाएगी रिमेनिंग 68%। 68% निकालना है मुझे 20% का, डबल हो जाएगा इसका 13.6%। ठीक है, 18 13 31 होता है, ये हो जाएगा आपका 32.35%। अब एक परसेंटेज की वैल्यू आपको पता है कितनी है आपकी, 12,000 है। तो 12,000 को अगर आप इससे गुणा करोगे, आप सोच भी सकते हो कि क्या आंसर आएगा, बस केवल तीसरा ही आ सकता है, क्योंकि 12 टाइम्स 3 जो होगा वो 36 के आसपास होगा, और 12 टाइम्स t फिर आपका 2.4 हो जाएगा। तो 36 और 2 ऐड करोगे तो वो कितना 38 पॉइंट समथिंग बनेगा। तो इसका तीसरा ऑप्शन ही पॉसिबल है। ये अननेसेसरी बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करके दिमाग आप अपना खराब नहीं करें तो अच्छा है। ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। तो आउट ऑफ 5 क्वेश्चन अगर मैं रेट करूँ तो मैं कहूँगा 3 क्वेश्चन वर ईजिली डूएबल बाई एनीवन। ठीक है, अनटिल एंड अनलेस कि आपकी कैलकुलेशन करने की जो आदत है वो बहुत ही खराब है, आप बहुत गलत तरीके से कैलकुलेट करते हो, हर वैल्यू को पहले निकालते हो फिर डिवाइड करते हो। अदरवाइज 3 क्वेश्चन आर प्रीटी मैनेजेबल टू बी डन विद इन 30 सेकेंड्स। इतना आसान था ये। ठीक है, आप आसानी से फटाफट कर सकते थे। बाकी 2 क्वेश्चन थोड़े कैलकुलेटेड थे, मे बी दे विल टेक 1 मिनट टू कैलकुलेट ईच, बट अदरवाइज ये क्वेश्चन तो यार बहुत आसान थे। आप इनको टफ मत बोलिए, बस ये है कि डीआई में अपनी कैलकुलेशन को बेहतर बनाइए। लॉजिक वाइज बहुत ही आसान सवाल था। क्वेश्चन नंबर 63 पे आ रहे हैं, कह रहा है सोल्यूशन ए में 10% एसिड है, सोल्यूशन बी में 30% एसिड है, किस रेशियो में मिक्स करेंगे 25% हो जाएगी। तो पूरे देश को मालूम है इसका आंसर क्या होगा, है ना। 10 30 25 करोगे, यहाँ 5 आ जाएगा, है ना, तो ये 15 हो गया आपका। तो 10 30 25 5 15 हो गया, तो आपका 1:3 तो दिख रहा है ना। ठीक है, तो ये आंसर हो गया थर्ड वन। क्वेश्चन नंबर 64 देखते हैं। ये कह रहा है किस रेशियो में कॉफ़ी पाउडर जिसका 2500 पर केजी कॉस्ट है उसको मिक्स करें 1500 पर केजी से। ये कॉस्ट ऑफ मिक्सचर 2250 है। आप कहोगे क्या ही मजाक कर रहे हो, ऐसे सवाल भी पूछोगे एग्जाम में। ठीक है, देखो अरिथमेटिक की शुरुआत तो इतनी आसान हुई कि पूछिए मत। 750 यहाँ आ गया, 250 यहाँ आ गया, 3:1 वैल्यू यहाँ पर दिख रही है, हो गया।
उत्तर सिंपल एलिगेशन आप यूज़ कर रहे हो। क्वेश्चन नंबर 65 की बात कर रहा है कि ए और बी ने एक बिजनेस को स्टार्ट किया, पार्टनरशिप बिजनेस को, और जिसमें उन्होंने जो इन्वेस्ट किया वो 3:8 के रेशियो में किया ए और बी ने। फिर कह रहा है सी ने उनको 4 महीने के बाद ज्वाइन किया, लेकिन अमाउंट जो था वो 3/4 था, जो अमाउंट था वो 3/4 था बी का। तो हमें बताना है कि उनके प्रॉफिट का एंड ऑफ द ईयर क्या होगा अगर सी को 24,000 रुपये मिले, राइट। टोटल प्रॉफिट के बारे में पूछ रहा है। तो देखो सी को अगर आपने लिखा 3/4 ऑफ बी तो वो कितना हो जाएगा आप बताओ, 3/4 इसका निकालो, कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। अब ये 6 की वैल्यू ध्यान से देखना, जो पार्टनरशिप की जब भी हम बात करते हैं तो इन्वेस्टमेंट और टाइम का प्रोडक्ट डिसाइड करता है प्रॉफिट का रेशियो। अब जरा एक चीज़ मुझे बताना कि इसने केवल 8 महीने के लिए इन्वेस्ट किया है, इसने 8 महीने के लिए किया है, इसने 12 महीने के लिए किया है, इसने 12 महीने के लिए किया, ठीक है। ये चीज़ हमको दी हुई है। अब इसको अगर रेशियो के टर्म्स में भी लिख सकते हो तो आप लिख सकते हो। देखो ध्यान से, 4 महीने के एक साल में 3 पार्ट होते हैं, तो 3 पार्ट के लिए इसने किया, 3 पार्ट के लिए इसने किया, इसने 8 महीने के लिए किया, 2 ही पार्ट के लिए, तो ये टाइम रेशियो हो गया। अब इनका प्रोडक्ट निकाल लो, तो 9 आ गया, 24 आ गया और 12 आ गया। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखना कितना आ रहा है, ये 12 जो वैल्यू है जब इनका प्रोडक्ट निकालोगे तो ये करिस्पॉन्ड कर रहा है 24,000 को, यानी आप कहोगे कि आपका जो मल्टीप्लायर है यहाँ पर वो 2000 है। तो इसका सम निकाल लो, 24 और 12 कितना हो गया, 36 और 9 कितना हो गया, 45, 45 इंटू 2000 आपका कितना हो जाएगा, 90,000, खत्म हो गया। बस आपको यहाँ पर क्वेश्चन में ध्यान नहीं देना था कि जो इन्वेस्टमेंट और टाइम का प्रोडक्ट होगा वही प्रॉफिट का रेशियो डिसाइड करता है। सी ने 4 महीने बाद किया तो उसने 8 ही महीने के लिए किया, लेकिन इन लोगों ने 12-12 महीने के लिए कर रखा है, तो 12-12-8 का जो रेशियो है वो 3-3-2 है। इन्वेस्टमेंट टाइम का प्रोडक्ट निकाल लिया, 12 को इक्वेट कर दिया 24,000 से, क्वेश्चन में दिया हुआ है। फिर हमें मिल गया मल्टीप्लायर 2000, सम किया 45 आया, 2000 से मल्टीप्लाई किया 90,000 हो गया। क्वेश्चन नंबर 66 में देखिए क्या कह रहा है। ए बी ने एक बिजनेस में इन्वेस्ट किया, किस रेशियो में, 4:5 में। 10 महीने के बाद बी ने छोड़ दिया बिजनेस को, आफ्टर विड्रॉइंग हिज इन्वेस्टमेंट में विड्रॉ कर लिया। कह रहा है कि फर्स्ट ईयर में जो बिजनेस था उसने टोटल प्रॉफिट मिली 49,000, तो बी का शेयर क्या होगा। देखिए सर, जो 4:5 दिया हुआ है इसमें जो ये 4 वाला इन्वेस्टमेंट है ये पूरा 12 महीने के लिए, लेकिन 5 वाला इन्वेस्टमेंट 10 ही महीने के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पर टाइम रेशियो देख सकते हो, सीधा सीधा कितना है, ये 6:5 का है। तो अगर मैं इन्वेस्टमेंट और टाइम का प्रोडक्ट निकालूं तो ये 24:25 आ गया। इसी रेशियो में प्रॉफिट्स का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। ये वैल्यू आपको दी है 49,000 के बराबर, 49,000 के बराबर है, मल्टीप्लायर कितना हो गया 1000, तो बी को कितना मिलेगा 25 इंटू 1000 यानी 25,000। देखिए अरिथमेटिक इस तो बिल्कुल केक वॉक है, ऐसा लग रहा है पार्क में घूम रहे हैं लोगों को देखते हुए, वैसे ही अरिथमेटिक चलती जा रही है। क्वेश्चन नंबर 67 पे आ गए। ये कह रहा है कि वर्किंग टुगेदर ए और बी एक जॉब को 40 दिन में करते हैं, बी और सी उसको 36 दिनों में करते हैं, और तीनों अगर मिल गए तो उसको 24 दिनों में कर डालते हैं। तो बताना है आपको कि अकेले बी कितने दिनों में करेगा। कितना आसान सवाल है, चलिए करके दिखाते हैं आपको। देखिए पहली बात तो इस तरह के क्वेश्चंस में आप एलसीएम अप्रोच भी यूज़ करो, बेटर है। जिनको परसेंटेज आता है वो परसेंटेज भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें क्या करेंगे, देखिए ए प्लस बी एलसीएम में चलेंगे तो 40 है, 24 है और 36 है, तो 360 आप ले लो, है ना, 360 लेके चलो आप, और उसके हिसाब से ये वैल्यू आपकी 9 हो जाएगी, 9 यूनिट्स पर डे। 360 में एलसीएम ले रहा हूँ। बी और सी आपकी कितनी हो गई, 10 हो गई। ए प्लस बी प्लस सी आपकी आ जाएगी 15, ए प्लस बी प्लस सी आपकी 15 आ जाएगी, ठीक है। अब इन दोनों को जोड़ दो आप तो 19 मिलेगा, तो इसमें बी देखो 2 बार आ जाएगा और सी कितनी बार होगा, ए और सी एक ही बार होगा। तो जब बी 2 बार आ रहा है और ए और सी एक ही बार आ रहे हैं तो 19 आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि बी की वैल्यू क्या है, 4। अब बी की वैल्यू अगर 4 है और 360 यूनिट का काम आपको कराना है, आप ही बता दो कितना दिन लगेगा, 90 दिन लगेगा। हो गया आंसर, ओरली मार्क कर सकते हो आप इस तरह से। क्वेश्चन नंबर 68 में आ गए। ABC कह रहा है कि एक काम को, एक जॉब को अकेले 50, 75 और 20 दिनों में कर सकते हैं एलोन। फिर कह रहा है उन सब ने 4 दिन तक काम किया लेकिन सी ने छोड़ दिया, फिर 4 दिन के बाद सी ने छोड़ दिया, तो ए और बी को कितना टाइम लगेगा बाकी बचे हुए काम को खत्म करने के लिए। अच्छा सवाल है पर बहुत आसान है, आप टेंशन मत लो, आसानी से सवाल निकालते हैं। देखिए यहाँ पर 50 है, 75 है और 20 है, तो आप एलसीएम लगा सकते हो। एलसीएम के थ्रू इसमें आगे बढ़ते हैं तो आप कहोगे कि 300 यूनिट्स का वर्क हम मान लेते हैं, ठीक है। तो 300 यूनिट का अगर आपने वर्क माना तो आपका जो 50 वाला है, यानी ए की बात कर रहे हैं, ये आपको 6 यूनिट पर डे देगा,
75 वाला आपको 4 यूनिट पर देगा और जो 20 वाला होगा ये आपको 15 यूनिट पर डे देगा। साथ में काम शुरू किया तो आप देखो 15 4 19 6 25 हुआ, 4 दिन में 100 यूनिट काम हो जाएगा। 4 दिन की बात करें ना, 15 4 19 6 25, 4 दिन में 100 यूनिट का काम हो जाएगा। 200 यूनिट का काम बचा हुआ है, करना किसको है सर? इसने सी ने छोड़ दिया तो इन दोनों को करना है, यानी 10 यूनिट्स पर डे काम हो पाएंगे। तो 200 यूनिट करना है, 10 यूनिट पर डे अगर काम हो पाएगा तो 20 दिन और लगेगा और इस तरह से आप इस क्वेश्चन को आसानी से मार्क कर सकते थे बिना किसी प्रॉब्लम के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन 69 क्या कह रहा है कि ए 50% काम को 16 दिनों में कर सकता है। देखिए ये स्टेटमेंट पढ़ते ही आपके दिमाग में आना चाहिए कि 100% मतलब 32 दिन। ठीक है, बी 1/4 को कर रहा है 24 दिन में, यानी आपको दिमाग में आना चाहिए कि बी जो 100% करेगा वो 96 डेज में करेगा, 1/4 24। अब कह रहा है कि इन हाउ मेनी डेज दे कैन डू 3/4 ऑफ द जॉब वर्किंग टुगेदर। साथ में काम कराना है, 3/4 काम खत्म कराना है, कितने दिन लग जाएंगे ये आपको कहीं ना कहीं बताना है। देखिए बहुत ही आसान सवाल है। आप देखो आप इसमें क्या करना है, 32 और 96 का जो एलसीएम है वो 96 यूनिट्स का है। यहां से आपको मिलेगा 3 यूनिट्स पर डे, यहां से आपको क्या मिलेगा 1 यूनिट्स पर डे। ठीक है, 3/4 काम कराना है तो 96 का अगर 3/4 आपको कराना है तो वो होता है 72 यूनिट का। 72 यूनिट का काम कराना है और ये 4 लोग मिलकर करेंगे। 4 यूनिट पर डे होगा ना, 3 और 1 4, 72/4 कितना हो गया 18। इतना आसान आसान सवाल है, ओरली मार्क करके आप निकल लो, कोई कॉम्प्लेक्सिटी अरिथमेटिक में कहीं नहीं। क्वेश्चन नंबर 70 देखते हैं। ये कह रहा है कि ए एंड बी कैन टुगेदर कंप्लीट अ टास्क इन 18 आवर्स। आफ्टर 6 आवर्स ए लीव्स बी 36 आवर्स टू फिनिश रेस्ट ऑफ द टास्क। हाउ मेनी आवर्स वुड ए हैव टेकन टू डू द टास्क इफ ही हैड वर्कड अलोन। देखो कहानी देखो समझते हैं। यहाँ कह रहा है ए और बी ने काम एक साथ शुरू किया, 6 घंटे के बाद ए ने छोड़ दिया, यानी बाकी काम सिर्फ बी ने किया और बी को करने में लग गए 36 घंटे। आप मुझे बताओ अगर ए और बी ने एक साथ काम किया होता तो ये काम 18 दिन में ही खत्म हो गया होता। अब इस कहानी से क्या संदेश निकाल सकते हैं कि ए ने, देखिए काम 18 दिन में क्यों खत्म नहीं हुआ, क्योंकि ए ने 6 दिन के बाद काम नहीं किया, यानी 12 दिनों के ए के काम की डेफिशिएंसी आई। तो देखिए ए ने 12 दिन काम नहीं किया है, इसलिए बी ने यहां से 36, देखो यहां से 36, इसका मतलब ये हुआ कि यहां से अगर मैं निकालूं तो ये होगा 24, क्योंकि ये तो 12 घंटे इसको करना ही था, बस इन एनी केस कर रहा होता तो भी। तो ए और बी ने जब दोनों काम कर रहे थे तो बी को 18 दिन ही करना था, लेकिन ए के छोड़ने की वजह से बी को 24 दिन और करना पड़ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि ए का जो 12 दिन का काम है वो बी के 24 दिन के काम के बराबर है। इसका मतलब ए और बी की जो एफिशिएंसीज हैं वो 2:1 है, डबल 2:1 है। ये तो आपको आसानी से समझ में आना चाहिए। ठीक है कि ए और बी की एफिशिएंसी 2:1 है। आप देखना ध्यान से, 2:1 एफिशिएंसी का कंबाइन कर लो कितना मिला 3। 18 घंटे में इन्होंने काम खत्म किया था, यानी टोटल वर्क कितना हो गया 54 यूनिट। 18 घंटे में खत्म किया था कंबाइंड एफिशिएंसी 3 के साथ 54 यूनिट। लेकिन अगर उसको ए को अकेले करना होगा तो वो 2 से ही काम करेगा ना, 2 से ही काम करेगा, 2 यूनिट से काम करेगा। 54 यूनिट में खत्म करने में कितना लगेगा 27 घंटे। बस हो गया क्वेश्चन। लॉजिक पे जितना आप काम करोगे आपके लिए क्वेश्चन इतना ही आसान हो जाएगा। और ऐसा नहीं कि इस तरह का सवाल पहली बार आया, इस तरह के सवाल कई बार आ चुके हैं। ठीक है, बट स्टिल अगर आपके पास लॉजिक है तो आप क्विक रिएक्शन करोगे और आप किसी भी ट्रेडिशनल अप्रोच में आपका विश्वास नहीं होगा, बट रेदर आप खुद ही फिगर आउट कर पाओगे कि क्वेश्चन की डिमांड क्या, आंसर आराम से आएंगे। ठीक है, तो देखिए मैंने अभी सॉल्व किया इस वीडियो लेसन में। हमने क्या किया, हमने वही दो क्वेश्चन जो डीआई के पेंडिंग थे वो किए। बाकी अरिथमेटिक के क्वेश्चन जो पार्टनरशिप के थे बिल्कुल डायरेक्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड थे। फिर मूव ऑन करके हमें जो भी आगे क्वेश्चंस मिले वो कहीं भी कोई मुश्किलात नहीं पैदा करें। अरिथमेटिक बिल्कुल केक वॉक है। कुछ एलिगेशन के तो ऐसे क्वेश्चन थे जो छोटे बच्चे लगा लें, उस तरह के सवाल डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। तो पेपर एक बैलेंस पेपर था। एडवांस मैथ में थोड़ा सा एफर्ट की जरूरत थी और अरिथमेटिक में तो बस मजे ही मजे थे, है ना। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो लेसन पसंद आ रहे हैं। ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए और वीडियोस करने का। और कमेंट में अपनी फीडबैक जरूर लिखें। बाय बाय, थैंक यू।